रोम रोम भाइयों। अरे का यार बाबूजी, सुबह से उठे हो जब से कभी खास रहे हो कभी पाद रहे हो, जाके लेटरिन कराओ। अरे यार बेटा क्या करे, बहुत तबीयत खराब है, ऊपर से कोहरा इतना ज्यादा है, सोच रहे हैं लेटरिन करने गए तो हेरा जाएंगे। अरे महाराज, हेरा नहीं जाएंगे, खो जाएंगे। चलो हम करते हैं जुगाड़। कौन है? अरे खतरनाक लोग हैं। अब रस्सी में तुमका बांध दिए हैं, जाओ और रस्सी पकड़ के वापिस आ जाना। ठीक है समरिया। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। ये रस्सी कौन बांध गया बाइक में? अबे साले। ये फंस गया सी बेटा